सबसे बड़ी तो ये बात है कि प्लेन में बैठाकर कर ध्यान भेजना और हमारी गवर्नमेंट का कोई प्रोटेस्ट नहीं जाना कि हमारे और आर्मी का पूरे हिंदुस्तान के ऊपर से आना है और पंजाब एक सेंसिटिव स्टेट है वहाँ लेकर आना ये पंजाबियों की भी बहुत बड़ी गई थी है जो वहाँ से पता चल रहा है थे, उनको रास्ते में खाना नहीं दिया गया हाथ खड़ी नहीं खोली गई और जब खड़ी खोली जब वो ज़मीन पर उनके पाँव आगे इंडियन लैंड चल गए ये प्राइम मिनिस्टर साहब जो तो कहते हैं कि विशप गुरु बन रहे हैं विश्व गुरु उनकी जबान नहीं खुली और पूरे हिंदुस्तान का अपमान हुआ है इसके ऊपर प्राइम मिनिस्टर को जवाब देना चाहिए और आकर के बताना चाहिए कि उन लोगों ने जो तो वहां से रिपोर्ट किए गए हैं वो क्रिमिनल तो थे तो नहीं पहले वो 11-12 दिन जेल में वहाँ अमेरिका में रखेंगे फिर वहाँ से हथ और पाँव को और हाथों को लगा कर उनको लेकर आए और पूरे रास्ते में उनको बेजत करते रहे खाना नहीं दिया भूखे रहे बच्चे रही और सभी को इस तरीके से भारतीयों के साथ सलूक किया गया पैरों में बेडियां हाथों में जंजीरें और उनको भारत डिपोर्ट किया गया उस पर क्या कहना है आप लोगों का सबसे बड़ी तो ये बात है कि प्लेन में बढ़ाकर यहाँ भेजना और हमारी गवर्नमेंट का कोई प्रोटेस्ट नहीं जाना कि हमारे और आर्मी का पूरे हिंदुस्तान के ऊपर से आना और पंजाब एक सेंसिटिव स्टेट है वहाँ देख रहा ये पंजाबियों की भीड़ बहुत बड़ी गई थी है जो वहाँ से पता चल रहा है कि उनको रास्ते में खाना नहीं दिया गया हथ खड़ी नहीं खोली गई और जब हथ खड़ी खोली जब वो ज़मीन पर उनके पाँव आ गए इंडियन लैंड तो ये प्राइम मिनिस्टर साहब जो तो कहते हैं कि बिशप गुरु बन रहे हैं विश्व गुरु की जबान ने खुली और पूरे तो हिंदुस्तान का अपमान हुआ है इसके ऊपर प्राइम मिनिस्टर को जवाब देना चाहिए और आकर बताना थी के बताना चाहिए कि उन लोगों ने जो वहाँ से रिपोर्ट किए गए हैं वो क्रिमिनल्स तो, तो नहीं पहले वो ग्यारह बारह दिन जेल में जबान अमेरिका में रखेंगे फिर वहाँ से पाओ को और हाथों को लगा कर उनको लेकर आए और पूरे रास्ते में करते रहे रहे खाना नहीं दिया भूखे रहे, बच्चे सभी रहे, को इस, तो इस तरीके से भारतीयों के साथ सलूक किया गया पैरों में बेड़ियां हाथों में जंजीरें और उनको भारत डिपोर्ट किया गया उस पर क्या कहना है आप लोगों का सबसे बड़ी तो ये बात है कि प्लेन में बठाखा जहाँ भेजना और हमारी गवर्नमेंट का कोई प्रोटेस्ट नहीं जाना कि हमारे और आर्मी का पूरे हिंदुस्तान के ऊपर से आना है और पंजाब एक सेंसिटिव स्टेट है वहाँ देकर आना ये पंजाबियों की भीड़ बहुत बड़ी गई है जो वहाँ से पता चल रहा है कि उनको रास्ते में खाना नहीं दिया गया हाथ खड़ी नहीं खोली गई और जब हाथ खड़ी खोली जब वो ज़मीन पर उनके पाँव आ गए ये प्राइम मिनिस्टर साहब जो तो कहते हैं कि मां बिशप गुरु बन रहे हैं विश्वगुरु उनकी जुबान ने खुली और पूरे हिंदुस्तान का अपमान हुआ है इसके ऊपर प्राइम मिनिस्टर को जवाब देना चाहिए और आकर क्या बताना चाहिए कि उन लोगों ने जो वहां से रिपोर्ट किए गए हैं वो थे तो क्रिमिनल तो नहीं पहले वो ग्यारह बारह दिन जेल में अमेरिका में रखेंगे फिर वहाँ छत खड़ी और पाओं को और हाथों को लगा कर उनको लेकर आए और पूरे रास्ते में उनको बेजत करते रहे खाना नहीं दिया भूखे रहे बच्चे रही और सभी को